इधर आओ। तो तुम्हारा क्या करिए प्रिया? खड़ी है ये कब लग रहा है कि हाथ हो गया फोटो ले आया एक मत खिलाना। हाँ लोग जला दिए चलो उसका फास्ट छोड़ तो बुझ ही जाएगा। अब से बुझना ही है। रुक जा वीडियो कॉल बंद रुक जा। सबसे पहले वीडियो बना रही है। हाँ बना रहे। ठीक है चलो एक वीडियो करता है। जाओ साइड में। क्या है क्या है रूम से क्या आ गया? हाँ आए हैं। रोमू चाचा है बड़ी बोल। अरे भाभी आगे आई। कैसे होता है पता नहीं उस तरफ घुमाइए। अरे रिमू की तरफ करिए। हैप्पी बर्थडे। अभी केक काटती रहना। काटती रहना केक काटो काटो काटो। हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे टू हैप्पी बर्थडे। क्या प्रिया दी वो कर सब चला गया केक में। ज्यादा खिलाओ इसे खाओ ना कोई दिक्कत नहीं। वही खिलाओ पन्नी जोड़ रहा है। पहले पूजा देख लो तो पति वाला नहीं मेरा फास्ट है। अरे फास्ट है उसका फास्ट है लाओ को दे आओ। चल जल्दी जल्दी चल अरे वाह मम्मी को खिलाओ मम्मी को खिलाओ। ओह माय गॉड। अरे ये कहां से आया सरप्राइज मेरे लिए मंगाई। अब हम तुमको इसका पहले से रखा हुआ था ओह माय गॉड लेकिन तब भी हैप्पी बर्थडे। नया है नया होगा। बड़ा बड़ा केक बस नया है। बड़े वाला वीडियो बना है। आपका फोन भेज अब आप पढ़ा बढ़िया आप बड़ा मेरा बेटी गा रहे आय आय मम्मी की सब प्रणाम करना है खुश रहो ऐसी चला लो। बड़ो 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 चलो ऊपर से क्या हो रहा है? क्या टीका मम्मी को खुश रहो। हाँ टीका है। चॉकलेट भी छुपा हुआ है ये किटकैट जो है ना लगता है पलामू से मंगाया गया है इतना लंबा टीका। वाह वेरी गुड। हम लोग मोटे केक खिलाइए केक लीजिए। केक खिलाइए। चम्मच केक का सब तो पड़ गया प्लास्टिक चम्मच प्लास्टिक पड़ गया सब। पड़ा हुआ है। केक को खाने लायक नहीं है। तुम खिलाई प्रिया? हाँ तुम खिलाई राशि? रसगुल्ला खिलाए। काकू माँ है ले हैप्पी बर्थडे। रिमू का क्या हेयर स्टाइल बना है? हाँ छोड़ दो। ला हम भी खिलाएं। अच्छा लग रहा है। एक बार दिखाना ड्रेस पहनी है। हैप्पी बर्थडे। रिमू के बर्थडे की ड्रेस। करो ना करो करो ना सिंगल फोटो खींचे हो।
ये कौन गाना है भाई? प्रिया आजा जाओ ना। इधर तू करके Bye.